आज जिस किताब का हम तबसरा पेश करेंगे वो है ला जिसे राशिद शाह ने लिखी है राशिद शाह हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाले एक मुसलमान सिकालर हैं। और ला यमूद उनकी खुद नविश्त है 415 सौ सफात पर मुश्तम इस किताब को बुक कार्नर ने शाये किया है राशिद शाह की आवाज को बहुत तोाना समझा जाता है क्योंकि वो मुमताज महक्क है इस किताब में मजहबी सियासी और माशी हवाले से हिंदुस्तान के मुसलमानों को मौजुए बहस बनाया गया है 1947 में जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान तकसीम हुए तो दोनों ममालिक में रहने वाली अकलीतों को मुश्किल का सामना करना पड़ा इस किताब में हिंदुस्तान में रहने वाले मुस्लिम कौम पर गुजरने वाले हालात जो आज़ादी के बाद से अब तक गुजरे उनकी तस्वीर कशी की गयी है मुसलमान लीडरों को किस तरीके से कांग्रेस ने इस्तेमाल किया और अगर मुसलमान भी हासिल किए तो किस कदर बेख्तियार बनाए गए इसका तस्करा इस किताब में तफसी ऐसी दिया गया है इस किताब में मोदी को हिटलर से मुसिल करार दिया गया है जो मुसलमानों ही के जरिए मुसलमानों का इस्तेसाल कराने की कोशिशों में मसरूफ है जिस तरह हिटलर ने यहूदियों के जरिए यहूदियों का इस्तेसाल कर रहे थे किताब में इस बात का भी इनकशाफ किया गया है कि अगर कोई मुसलमान सोशलिस्ट अपनी कौम या बिरादरी के लिए आवाज उठाए तो इसे बहुत बड़ा जुर्म समझा जाता है और अगर इसी अंदाज में कोई हिंदू अपनी बिरादरी के लिए आवाज उठाए तो उसकी हौसला अफजाई की जाती है और उसे बुरा नहीं समझा जाता मुख्तर यह है कि मुसलमान के लिए आवाज उठाना जुर्म है इस तरह लखनऊ में सुनियों और अहल तशी के अख्तिलाफ़ के हवाले से भी इस किताब में इनकशाफात किए गए हैं। राशिद शाह ने पाकिस्तान का भी सफर किया और पिशावर में रहे इस तरह अफगानिस्तान जंग के हवाले से भी उसने अपने मुशाहिदात का ज़िक्र किया है मुख्तसर यह है कि इस किताब में बहुत से नए इनकफात किए गए हैं जो कि बाकी काबिल दीद हैं